हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे दो बहुत ही आसान सरल घरेलू टिप्स की, होम रेमेडीज़ की, जो आप डेली घर पर कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से बहुत बारिश में या ठंड में होने वाले इन्फेक्शन से बच्चों को बचा सकते हैं। क्योंकि आप देखते हैं कि जब बहुत बारिश हो रही है, लगातार 4-6 दिन तक बारिश होती ही रहती है, कि जब बारिश शुरू होती है तो 1-2 महीनों बहुत परेशानी होती है। जब बहुत ठंड होती है तो ऐसे में छोटे बच्चों का हमको बहुत ही खास ध्यान रखने की ज़रूरत होती है, क्योंकि छोटे बच्चों को जल्दी ही इसका इन्फेक्शन हो जाता है। खांसी, बुखार, कफ हो जाता है, नाक बहने लगती है और इतने चिड़चिड़े होते हैं कि वो रोते ही रहते हैं। और माएँ भी बहुत परेशान होती हैं, क्योंकि बच्चे को कुछ अच्छा नहीं लगता, वो सो नहीं पाता, उसको खाना अच्छा नहीं लगता और वो रोता ही रहता है। तो दोस्तों, जब हमें पता है कि बहुत बारिश हो रही है, बहुत ठंडी है और हमारे बच्चों को इन्फेक्शन का पूरा सामना करना पड़ सकता है, तो पहले से ही हम क्यों ना ऐसी होम रेमेडीज़ को अपनाएं, टिप्स को अपनाएं कि हमारे बच्चे को इन्फेक्शन की शुरुआत ही ना होने दें। बहुत ही आसान से दो होम रेमेडीज़ है, आपने शायद अपनी बड़ों बुजुर्गों से सुना भी हो। दोस्तों, ये मेरी फेवरेट होम रेमेडीज़ हैं, जो मैं अक्सर, क्योंकि मेरा बच्चा भी 4.5 साल का है, छोटा है, तो मैं खुद भी डेली में होम रेमेडीज़ को, टिप्स को अपनाती हूँ। तो आइए दोस्तों, देखते हैं कौन सी होम रेमेडीज़ है। उससे पहले आप जल्दी ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास से जो बेल आइकन है उसको दबाइए, ताकि मेरे आने वाले सारे ही वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। मेरे इस वीडियो को शेयर करिए और कमेंट करिए। तो आइए दोस्तों, देखते हैं कौन सी वो दो आसान सी टिप्स हैं जो आप डेली कर सकते हैं। सबसे पहली है अजवाइन की पोटली। दोस्तों, आपको इसके लिए लेना है 1 चम्मच अजवाइन को, उसको आप तवे पर सेकना है। तवे पर उसको आप सेकिए, इसकी खुशबू आने लगती है, थोड़ा थोड़ा सा वो अजवाइन ब्राउन होने लगता है। तो अजवाइन यानी कि कैरम सीड्स जब थोड़ा थोड़ा ब्राउन होने लगता है, बहुत खुशबू निकलती है, तो आपको गैस बंद कर लेना है और उसको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद एक कॉटन के कपड़े में ट्रांसफ़र करके उसका एक पोटली बनाना है, जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। अब जब आप अपने बच्चे को नहलाने वाले होते हैं तो उसके लिए आप थोड़ा गर्म पानी निकालते हैं, क्योंकि जब बहुत लगातार बारिश होती ही रहती है या बहुत ठंडी बढ़ जाती है जब, तो अक्सर हम हमारे बच्चों को थोड़े से गर्म पानी में ही नहलाते हैं। तो जब आप गर्म पानी निकालेंगे तो नहलाने से 5 मिनट पहले आपको इस पोटली को उस पानी में डाल देना है। यानी कि जब आपने गर्म पानी निकाला है बच्चे के लिए, तो 5 मिनट पहले आप इस पोटली को उस पानी में डाल दीजिए, ताकि इस पोटली का पूरा तासीर है, असर है, उस पानी में चला जाए। अब इस पानी से आप अपने बच्चे को नहलाइए। भले आपका बच्चा 1.5-2 साल का है या 3, 4, 5 साल का है, आप ये टिप अपना सकते हैं। तो उसको आगे जो है सर्दी और बुखार का, इन्फेक्शन का जो कोई भी असर होगा ही नहीं। बहुत आसान टिप है, आप डेली में, आज आप देख रहे हैं कि आप 5-6 दिनों से लगातार बारिश हो ही रही है और ठंडी के मौसम में ठंडी बहुत बढ़ गई है, तो आप ये टिप अपना सकते हैं। इसके बाद दोस्तों, बहुत ही दूसरा जो आसान सा टिप है, जो मेरा फेवरेट है, ये मैं खुद भी अपने बच्चे के लिए अक्सर अपनाया करती हूँ। मैं भी एक बोतल में एक तेल बना के रख देती हूँ। ये मेरे हस्बैंड को भी बहुत अच्छा लगता है। जो बहुत बड़े बुजुर्ग हैं वो भी इस टिप को अपना सकते हैं, लेकिन अकॉर्डिंगली उनको वो उतनी क्वांटिटी बढ़ानी पड़ेगी अजवाइन की, और उसमें ज़्यादा लहसुन भी डाल सकते हैं। घुटनों में दर्द है, पीठ में दर्द है, ठंडी बहुत बढ़ गई है, तो वो भी ये टिप अपना सकते हैं। तो दोस्तों, आइए पहले हम बच्चों के लिए सीखते हैं। अगर आपका बच्चा 1-1.5-2 साल का है या 3, 4, 5 साल का है, तो आप उसके लिए तेल बनाकर घर में रख दीजिए एक बॉटल में। रोज़ उतना थोड़ा सा तेल बनाने की, उस समय तेल बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप स्टोर कर सकते हैं। तो आइए पहले हम 1 कप तेल का बनाएंगे। एक पैन ले लीजिए, गैस चालू कर लीजिए, उसमें 1 कप आप मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल डाल दीजिए। अब सरसों के तेल में 1 चम्मच भरकर आप उसमें अजवाइन डाल दीजिए। अब धीरे धीरे वो गर्म होने लगता है। दोस्तों, अगर आपका बच्चा 1.5-2 साल का है, 1 साल का है, तो आप 1-2 कलियाँ उसमें लहसुन की भी डाल सकती हैं, वो भी बहुत अच्छी होती हैं। अगर 3-4 साल का है तो आप 2-3 कलियाँ भी डाल सकते हैं लहसुन की, 4 कलियाँ भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों, अभी इन दोनों को गर्म होने दीजिए। जब लहसुन और अजवाइन ब्राउनिश होने लगती है, इनका कलर बदलने लगता है, उनको पूरा जलाइए मत, काला मत करिए, बस थोड़ा सा ब्राउन ही करना है। जब ब्राउनिश होने लगते हैं,
आपको बहुत खुशबू आने लगती है तो आप गैस बंद कर दीजिए। अब इस तेल को ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद आप खाली एक बॉटल लीजिए, उसमें इस तेल को भरकर रख दीजिए। अब क्या करना है, जब रात को बच्चा सोता है, आप देख रहे हैं कि कई दिनों से बारिश हो रही है। अब दोस्तों बच्चों का तो ख्याल रखना ही है। भले आपका बच्चा 1.5-2 साल का है, 1 साल का है, अभी आप कहेंगे वो तो बाहर नहीं जाता है बारिश में भीगने के लिए, लेकिन एटमॉस्फेयर तो वही रहता है। हवा में वो नमी रहती है, एटमॉस्फेयर में वो नमी रहती है। कितना भी आप उसको बचाएंगे बारिश से, लेकिन फिर भी उसको पूरा ठंडी का असर, कोल्ड कफ का असर हो ही सकता है, और होता ही है छोटे बच्चों को जल्दी। और अगर आपका बच्चा 3-4 साल का है तो उसको आपको ट्यूशन और स्कूल तो भेजना ही है। कितना भी आप बचाएंगे, उसके हाथ पैर थोड़े तो बारिश में भीगते ही हैं, और उसको भी जल्दी ही कोल्ड कफ का असर हो ही जाता है। तो क्यों ना हम डेली में ये टिप्स अपनाते आएँ। जब डेली बारिश होती है या बहुत ठंडियाँ होती हैं, आप देखेंगे डॉक्टरों के पास कितनी भीड़ हो जाती है बच्चों की। इतनी भीड़ रहती है कि 3-4 घंटे तो लाइन में बैठना पड़ता है, क्योंकि सारे छोटे बच्चों को जो पहली बारिश होती है, जब 1-1.5 महीना बारिश बहुत ज़्यादा तंग करती है, या सर्दियाँ होती हैं, तो छोटे बच्चों को कितना भी ध्यान दो, उस समय हम खास ध्यान देते हैं, लेकिन फिर भी इन्फेक्शन उनको होता ही रहता है। लेकिन अगर हम अपने बुजुर्गों की, बड़ों की, दादी नानी की ये होम रेमेडी जो बहुत ही सरल टिप्स से अपनाएंगे तो उनको इन्फेक्शन हो ही नहीं सकता। गारंटेड आपको ये 8-9 महीने बारिश की और सर्दी की आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं, क्योंकि ये मेरी खुद की अपनाई हुई टिप्स और ट्रिक्स हैं। तो दोस्तों ये तेल आप कब यूज़ करेंगे, जब आप रात को अपने बच्चे को सुला रहे हैं और देख रहे हैं आप कंटिन्यूस बारिश और सर्दी चल रही है, तो आपको इस तेल से आपके बच्चे के तलवे की, पैर के तलवे की मालिश करनी है अच्छे से। हाथ पर, उससे पाम पर भी जो हाथ की हथेलियां हैं, बहुत अच्छे से आप इस तेल की मालिश कर दीजिए। बहुत मालिश करिए अच्छे से, ताकि इसका पूरा तासीर उसके अंदर जाए। उसके बाद आप उसके चेस्ट की भी, सीने की भी थोड़ी सी हल्के से इस तेल की मालिश कर लीजिए। हम वैसे भी ठंडियों में अक्सर अपने बच्चों को मोजे पहना के ही सुलाते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तेल के लगाने के बाद भी आपको अपने बच्चे को, जब आपने तलवे पर अच्छे से मालिश की है इस तेल की, तो आप अपने बच्चे को मोजे पहना दीजिए। उसके बाद अगर आप देखते हैं दोस्तों, इसका इतना अच्छा असर रहता है, इतना इसका अच्छा उस पर इफेक्ट रहता है बच्चे पर। अगर आप ये डेली करेंगे, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पड़ ही नहीं सकती है। आपके बच्चे को सर्दी, जुकाम, बुखार, वोमिटिंग कुछ भी नहीं हो सकता है। दोस्तों ये बहुत अच्छे से होम रेमेडीज़ हैं, आप खुद भी अपनाइए, दूसरों के साथ भी शेयर करिए, आपको भी दुआएं मिलेंगी। और जल्दी ही मेरे अगले वीडियो के साथ जल्दी ही हम मिलने वाले हैं। तब तक इसको अपने घर में अपनाइए, और इसका आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए। मेरे इस वीडियो को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री रहता है आपके लिए। तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए, शेयर करिए, कमेंट में अपना एक्सपीरियंस शेयर करिए। अच्छा दोस्तों, जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।